चलो यहाँ अभी बैठ रहे हैं पहली बार ZX10R पे, और इसका अभी थोड़ा सा पीछे हो जाओ, पिछले फुट। चलो चलो, तो ये यहाँ पहली बार इसने अभी कोई ब्लॉगर बना दिया। आपको पता है मेरे पापा पहली बार ही सुपर बाइक में बैठे, आज तक KTM के पीछे भी नहीं बैठे हैं भाई। मैंने बहुत मनाया है इनको कि भाई ब्लॉग बनवा दो प्लीज प्लीज, ठीक है ना। पकड़ो, अंदर से थोड़ा सा भगाते हैं। बाद में बहुत गप्पे पड़ेंगे भाई।